हेलो, आप देख रहे हैं thelalantop.com और मैं हूं निखिल। डॉक्टर की पहचान स्टेथोस्कोप यानी कि आला, जिसे वो हमारे सीने और पीठ पर लगाते थे और कहते थे कि जोर से सांस लो। बचपन से हमने स्टेथोस्कोप को ऐसे ही जाना है। शायद इसीलिए जब हमारे सामने कोई तस्वीर आती है जिसमें डॉक्टर स्टेथोस्कोप छाती या पीठ के अलावा आंखों पर लगाता है तो थोड़ी हैरानी होती है और कुतूहल भी होता है, और यहीं तक ठीक भी है। लेकिन जब कोई कहता है कि आरक्षण की वजह से ऐसे बेवकूफ़ डॉक्टर सिस्टम का हिस्सा बन जाते हैं, तब बात कुछ और हो जाती है। ये तस्वीर देखिए, इसे कई लोग आरक्षण वाला आई स्पेशलिस्ट कहकर शेयर कर रहे हैं। शेयर करने वालों से सवासेर वो हैं जो इन पोस्ट्स पर आरक्षण विरोधी कमेंट्स कर रहे हैं। अगर आपने भी ये तस्वीर देखी है तो कुछ बेहद ज़रूरी बातें हैं जो आपको जाननी चाहिए। पहली, ये जांच का एक तरीका है जिसे कहते हैं ऑर्बिटल ऑस्कुलेशन। आपको यकीन करने में चाहे जितनी परेशानी हो, सच यही है कि बड़ी रिसर्च के बाद मरीज की जांच का एक ऐसा तरीका खोजा गया जिसमें सचमुच स्टेथोस्कोप आंखों पर लगाना पड़ता है, और इसे कहा जाता है ऑर्बिटल ऑस्कुलेशन टेक्निक। ऑर्बिट माने होता है एक घेरा, और ऑस्कुलेशन का मतलब होता है स्टेथोस्कोप या किसी और तरीके से शरीर के अंदर की आवाज़ों को सुनना। अल्ट्रासाउंड भी आपने देखा ही होगा। अल्ट्रासाउंड एक तरह का ऑस्कुलेशन ही होता है। इससे आँख की ढेर सारी बीमारियों का पता चल जाता है, ख़ास तौर पर ऐसी जिनमें आँख के अंदर किसी सूजन या कोई दूसरी तकलीफ होने का अंदेशा होता है। कभी कभी मरीज़ के कानों में पूरे वक्त एक आवाज़ गूंजती रहती है। इस प्रॉब्लम को कहते हैं टिनिटस। ये बहुत ज़्यादा तकलीफ देह होता है। इसका पता करने के लिए भी ऑर्बिटल ऑस्कुलेशन टेक्निक का इस्तेमाल होता है। ये सारी जानकारी जो हमने आपको बताई, हमने अमेरिका के नेशनल सेंटर फॉर बायोटेक्नोलॉजी इंफॉर्मेशन की वेबसाइट से लिए। ये अमेरिका की सरकारी हेल्थ सर्विसेज का एक हिस्सा है। आंखों की तमाम बीमारियों के लिए ऑर्बिटल ऑस्कुलेशन टेक्निक जैसे तरीके बहुत रिसर्च के बाद जाकर तय किए गए। लेकिन जब किसी चीज़ को हमें खारिज करना होता है, रिजेक्ट करना होता है, तो हमें ऐसी बातों से फ़र्क नहीं पड़ता है। तुरंत हम एक मीम बना लेते हैं, और कोई एजेंडा जब हमारे पास होता है तब तो कहना ही क्या हो। यही वजह है कि जब आरक्षण से खार खाए लोग किसी टूटे हुए पुल की तस्वीर को देखते हैं तो वो लिखते हैं कि ये पुल कोटे से आए हुए इंजीनियर ने बनाया होगा। कोटा माने रिजर्वेशन। और या जब उन्हें इसरो का कोई रॉकेट फेल होते हुए दिखता है तो वो कहते हैं कि आरक्षण से आए वैज्ञानिकों ने बनाया होगा। इसीलिए हैरानी नहीं होती है जब वो इस तस्वीर के साथ लिख देते हैं कि आरक्षण वाला आई स्पेशलिस्ट है। तीसरी बात उस डॉक्टर के बारे में है जो इस तस्वीर में हमें नजर आते हैं। अगर सोशल मीडिया ही आपकी दुनिया है और आप इतनी जहमत नहीं उठाना चाहते हैं कि चीज़ों को वेरीफाई करें, तो कम से कम सोशल मीडिया पर ही हमें थोड़ा सतर्क रहना चाहिए। जिस फेसबुक पर इस तस्वीर को लेकर अफवाहबाजी और प्रोपागेंडा चल रहा था, उसी फेसबुक पर एक डॉक्टर का पोस्ट भी है। वो लिखते हैं, मैं साफ करना चाहता हूँ कि यह तस्वीर BBMCH यानी कि भीमा भोई मेडिकल कॉलेज बालनगीर की है। वहाँ के मेडिसिन OPD में इस तस्वीर को खींचा गया था। मैं यहाँ बतौर जूनियर डॉक्टर काम करता हूँ और मरीज की जांच कर रहा व्यक्ति मेडिसिन डिपार्टमेंट में असिस्टेंट प्रोफेसर है। और भी डॉक्टर हैं जो फेसबुक पर बता रहे हैं कि तस्वीर गलत संदर्भ में शेयर की जा रही है। हमने ओडिशा में बालनगीर मेडिकल कॉलेज से संपर्क करने की कोशिश की है। जैसे ही हमें मालूम चल जाएगा कि ये तस्वीर वहीं की है, हम आपको अपडेट करेंगे। आरक्षण से तकनीकी विशेषज्ञता यानी कि टेक्निकल एक्सपर्टीज़ का नुकसान होता है, ये साबित करने वाली कोई भी रिसर्च आज तक सामने नहीं आई है। जो लोग दावा करते हैं कि आरक्षण से मुल्क का नुकसान हो रहा है, उन्हें रिसर्च करवानी चाहिए, और जब तक उनके हाथ में कोई कागज़ नहीं आ जाता है इस तरह का, तब तक अपना मुंह बंद रखना चाहिए। क्योंकि सस्ती फेसबुक पोस्ट्स कीजिएगा तो आपकी पोल खोलने में कतई वक्त नहीं लगेगा। पोल खोलने का काम हम करते रहते हैं अपनी खास सीरीज़ पड़ताल में। अगर आपके पास भी ऐसी कोई पिक्चर, मैसेज या वायरल वीडियो है जिस पर आपको शक है, तो आप हमें lalantopmail@gmail.com पर लिख भेजिए। हम उसकी पड़ताल कराएंगे और आपको बताएंगे क्या सही था और क्या नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया।